आज मैं मछली लाया हूँ बाजार से, जिसके लिए मुझे मजबूर करते हैं। अब इसमें पानी डालता हूँ। अरे क्या, ये तो पूरा पानी निकला हुआ जा रहा है। चलिए, मेरा पास है जादू ब्लू है, उसे मैं अपने ईंट पर जल्दी जल्दी से लगाता हूँ। जब तक मैं ईंट पर ग्लू लगाता हूँ तब तक आप मेरे मछली बनाने के प्यार से काम को देखिए। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक मैं जल्दी जल्दी से ग्लू को अच्छी तरह में ऐड पर लगा देता हूँ। ईंट पर ग्लू अच्छी तरह से लग चुका है। अब मैं इस पर पानी डालता हूँ। देखिए, अब इसमें पानी नहीं गिर रहा है। अब मैं इसमें जाकर अपना मछली को रखता हूँ। तो देखिए, हमारे प्यारे से मछली कितनी अच्छी तरह से हमारे टब में तैर रहे हैं।